लखनऊ में लाल टोपी को मायावती का सलाम, कमल को कुचलने के लिए हाथी हुआ मस्त, बुआ ने भतीजे के लिए दबाया ईवीएम का बटन, मायावती ने सपा को दिया वोट। 24 साल पहले की सपा बसपा में अटूट दोस्ती 2019 के महाभारत में यूपी की राजधानी लखनऊ में फिर दिखी, तो सियासत के कद्रदानों से लेकर सबकी आंखों में स्मृतियों का संसार निकल आया। ऐसा किसी ने कभी भी सपने में भी नहीं सोचा होगा, लेकिन नवाबों के शहर संस्कारों, सभ्यता और संस्कृतियों को रग रग में बसाए उसी लखनऊ में हुआ है। उस किले को ध्वस्त करने के लिए जिस पर 1998 से बीजेपी का कब्जा रहा है, जिसे पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने अपनी सियासी सूझबूझ और जनता की भागीदारी को साथ लेकर अभेद किला बनाया, एक ऐसा गढ़ बनाया जिसे ढहाने के लिए विरोधियों ने जी तोड़ कोशिश की, रणनीतियां बनाई, चालें चली, लेकिन इस सियासी गढ़ में अगर किसी की अब तक चली है तो वो सिर्फ बीजेपी है। जहां अटल के बाद भी कमल खिला, लेकिन 2019 में सियासी स्थितियां, परिस्थितियां कुछ अलग हैं। बीजेपी को घेरने के लिए लखनऊ के ट्रैक पर साइकिल के साथ हाथी ताल से ताल मिलाकर दाव ठोक रहा है। ये तस्वीरें बता रही हैं मायावती और अखिलेश फिर उसी सियासी संस्कृति को लेकर आए हैं जो 24 साल पहले हुआ करती थी। गेस्ट हाउस कांड के बाद दोनों पार्टियों में फूट पड़ गई थी। 2 जून 1995 को सपा बसपा के रास्ते एक दूसरे से बिल्कुल अलग हो गए थे और दोनों पार्टियों में कोल्ड वॉर शुरू हो गया था। लेकिन 2019 की ये तस्वीरें जिसमें उंगलियों पर लगे निशान, ईवीएम में जिस बटन को दबाया गया, वो सियासत में सियासी संबंधों के नाम रही। बुआ भतीजे के रिश्तों को नया आयाम मिला। बीएसपी प्रमुख मायावती ने लखनऊ में वोट डाला और मायावती ने जिन्हें वोट दिया वो थी सपा प्रत्याशी पूनम सिन्हा, जो बीजेपी के शत्रु कांग्रेस प्रत्याशी शत्रुघ्न सिन्हा की पत्नी हैं, जिन्हें साथ देने के लिए मायावती आगे आई हैं। बीजेपी प्रत्याशी राजनाथ सिंह के अभेद किले को भेदने के लिए शायद पहली बार मायावती ने हाथी के बजाय साइकिल चलाने का आनंद सियासी ट्रैक पर लिया होगा। यानी जब वोट सपा को डाला तो चेहरे पर एक अलग ही तेज निखर कर सामने आया। भविष्य की सियासी संभावनाओं को निशब्द होकर मायावती अपनी भाव भंगिमाओं से बात कर रही थी। अब जबकि मायावती ने वोट डाला तो सियासी गलियारों में संदेश गया ही होगा कि ये रिश्ता 2019 से भी आगे जाएगा।